सोच हमसे क्या नहीं करवा सकती है। जब हम पॉजिटिव सोचते हैं तो उसका असर सिर्फ हमारे दिमाग पर ही नहीं बल्कि पूरी बॉडी पर पड़ता है। पॉजिटिव सोच में माइंड और बॉडी दोनों में पॉजिटिविटी आती है। धीरे धीरे दोनों पॉजिटिव तरीके से बदलने लगते हैं। कंडीशन चाहे कितनी भी बुरी क्यों ना हो, अगर आप पॉजिटिव सोचते हैं और पॉजिटिव बोलते हैं तो आपका माइंड और बॉडी ही नहीं बल्कि यूनिवर्स भी आपके आसपास के एनवायरनमेंट को भी चेंज करने में हेल्प करता है। तो आप पर डिपेंड करते हैं आप सोचते कैसे हैं।